रक्षाबंधन का त्योहार वैसे तो इस साल 30 अगस्त को मनाया जाएगा, लेकिन इस बार भद्रा काल का प्रभाव रहने से 19 साल बाद ऐसा संयोग बन रहा है कि रक्षाबंधन का त्योहार रहेगा तो दिन में, मगर बहन अपने भाई की कलाई पर भद्रा काल के समाप्त होने के बाद ही शुभ मुहूर्त में राखी बांध सकेंगी। भद्रा काल का प्रभाव रात को समाप्त होने के कारण लोगों में भ्रांति भी फैल रही है कि रक्षाबंधन 30 को मनाया जाए या फिर 31 को मनाया जाए।